हर थोड़े दिन में सर्दी, खांसी या थकान महसूस होती है? हो सकता है ये कमजोर इम्यूनिटी का संकेत हो। और उसके पीछे हो विटामिन सी डेफिशिएंसी। विटामिन सी बॉडी के लिए एक नेचुरल शील्ड है। ये इन्फेक्शन से बचाता है, वुंड्स हील करता है और स्किन को हेल्दी रखता है। कमी होने पर इन्फेक्शन बढ़ जाता है और रिकवरी स्लो हो जाती है। डेली डाइट और रेगुलर चेकअप से इम्यूनिटी स्ट्रांग रखी जा सकती है। अपना विटामिन सी लेवल और इम्यूनिटी टेस्ट कराइए भारत लैब में, क्योंकि इम्यूनिटी ही आपकी सबसे स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी है।